सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube चैनल मेक लाइफ इजी को और बेल आइकन को दबाइए ज़िंदगी बदल देने वाले वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल मेक लाइफ इजी में। आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं सर्दियों में खांसी जुकाम से बचने के लिए कुछ घरेलू उपाय। तो चलिए शुरू करते हैं। I've been so alone ever since I left the tribe. That's just how it goes, 'cause I like the lonely. यदि आपको गले में खराश की परेशानी हो और आपकी नाक बंद हो जाए तो एक गिलास गर्म पानी लेकर उसमें चुटकी भर नमक मिलाएं और गरारे करें। इससे गले की खराश की शिकायत दूर हो जाएगी और ये नुस्खा कीटाणुओं को शरीर में दोबारा आने की संभावना को भी कम करता है। हल्दी का सेवन जुकाम के उपाय में बहुत असरदार है। सर्दी जुकाम होने पर हल्दी वाला दूध पिएं। इससे गले की कफ दूर होती है और जुकाम से आराम मिलता है। हल्दी को जलाकर उसका धुआं लेने से नाक से पानी निकल जाएगा और नाक खुलने के साथ साथ साफ भी हो जाएगा। सर्दी जुकाम के लिए खजूर का सेवन बहुत फायदेमंद है। एक गिलास दूध में खजूर को उबालकर खाने से जुकाम से आराम मिलता है। तुलसी का प्रयोग भी सर्दी जुकाम में अति उत्तम है। तुलसी की पत्तियों को चबाकर खाएं या पानी में उबालकर इसका काढ़ा बना लें। इस काढ़े को पीने से सर्दी जुकाम में बहुत जल्दी आराम मिलता है। अदरक के यूं तो कई फायदे हैं, लेकिन अदरक की चाय सर्दी जुकाम में भारी राहत प्रदान करती है। सर्दी जुकाम या फिर फ्लू हो तो ताज़ा नमक को बिल्कुल बारीक काटकर उसमें 1 कप गर्म पानी या दूध मिलाएं। कुछ देर उबलने के बाद इसे पिएं। ये नुस्खा सर्दी जुकाम से राहत पाने के लिए तेज़ी से मदद करता है। इसके अलावा सर्दी जुकाम से तुरंत राहत के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप एक बढ़िया क्वालिटी की बाम खरीद सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करें। अगली बार मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। धन्यवाद।